सेम सेम। हाँ, कुछ पता नहीं चल रहा है कि कौन जीत रही। ये 131 तक चली गई थी। 131 ये नहीं गई, ये 131 गई थी। इसके बाद भी आगे। हाँ, अब 32 गई है ये। हमने रीसेट नहीं मारा था, हम रीसेट मार लेते हैं। मार लो। तो वीडियो आपने देख लिया होगा और हमने ये रेस क्यों की थी उसका हम बताते हैं आपको। सेम बाइक थी, अपाची 164 भी दोनों ही थी, और दूसरे लिए अपाची में एक्रापोविक एग्जॉस्ट लगा हुआ था। तो हमने सोचा क्या मतलब थोड़ा सा रिजल्ट में कुछ चेंजेस हो सकता है क्या, तो वही हम लोग चेक करने के लिए इस रेस बनाई। और वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिए और शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो और हम लाते रहेंगे। तब तक के लिए टिल देन एंड बाय बाय, राइड सेफ।